अगर आप भी एरोप्लेन में बैठने वाले हो या फिर बैठना चाहते हो, जब आप प्लेन में बैठे हो तो कोशिश करो ज्यादा पानी पीने की, क्योंकि एरोप्लेन का ह्यूमिडिटी लेवल सिर्फ 10% होता है, जिससे आपको डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। देखो, नॉर्मली वॉशरूम में वाटर फ्लश सिस्टम होता है, लेकिन एरोप्लेन के अंदर वैक्यूम फ्लश सिस्टम भी होता है। तो हल्का होने के बाद अगर पानी खत्म हो जाए तो टेंशन बिल्कुल मत लेना। प्लेन हवा में 400 फीट की ऊंचाई तक उड़ता है, जिसकी वजह से एरोप्लेन पर ग्रेविटी बहुत कम होती है, और यही रीजन है कि कई बार प्लेन उड़ाते हुए पायलट सो जाते हैं। इसलिए प्लेन में हमेशा 2 पायलट होते हैं और उन्हें खाना भी अलग अलग दिया जाता है। अगर एक को फूड पॉइजनिंग हो गई तो दूसरा चाचा प्लेन उड़ा सकता है।